आज मैं आपको अपने तोते मिट्ठू को बात करना सिखाने के कुछ आसान तरीके बताऊंगी। सबसे पहले उससे बार बार बात करें। जब आप उससे बात कर रहे हो तो धीरे धीरे और स्पष्ट रूप से बोलें। आप कुछ सरल शब्दों या वाक्यांशों से शुरुआत कर सकते हैं, जैसे हेलो या मिट्ठू। जब आपका तोता आपकी नकल करने लगे तो उसे प्यार से पुरस्कृत करें। आप अपने तोते को बात करना सिखाने के लिए कुछ खिलौनों का भी उपयोग कर सकते हैं। कुछ खिलौनों में रिकॉर्डिंग होती है जिसे आपका तोता सुन सकता है। यह उसे शब्दों और वाक्यांशों को याद रखने में मदद कर सकता है। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि धैर्य रखें। हर तोता अलग होता है और कुछ तोतों को बात करना सीखने में दूसरों की तुलना में अधिक समय लगता है। बस उससे बात करते रहें और उसे प्यार और प्रोत्साहन देते रहें। मिठू, बेटू, मिट्टू बेटे, प्यारे बेटे, क्या कर रहे सोना? मेरा बेटू, मेरा प्यारा बेटू। बाय, मैं जा रही।